बाबरकत नाम की तिलावत के लिए हम दावत देते हैं कारी आशिक हुसैन साहब को। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله إن سورۃ الرعد سے آیت نمبر 11 ہے، ترجمہ سماعت فرمائیے۔ اس کے مقرر کیے ہوئے پہرے دار ہر شخص کے آگے اور پیچھے لگے ہوئے ہیں جو اللہ کے حکم سے اس کی حفاظت کرتے ہیں۔ یقیناً اللہ کسی قوم کی حالت کو اس وقت تک نہیں بدلتا جب تک وہ قوم خود اپنے اندر تبدیلی پیدا نہ کرے، اور اللہ جب کسی قوم کی تباہی کرنے کا فیصلہ کر لے تو وہ پھر کسی کے ٹالے ٹل نہیں سکتا، اور نہ ہی اللہ کے مقابلے میں ایسی مردہ قوم کا کوئی حامی اور مددگار ہوتا ہے۔ سچ فرمایا اللہ نے جو عالی شان عظمت والا ہے۔ ذکر رب ذوالجلال کے بعد ذکر اس ہستی کا جو محبوب رب ذوالجلال ہے، آپ سب سے درخواست ہے کہ درود پاک پڑھ لیجیے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آلہ وصحابہ سیدنا محمد مبارک وسلم علیہ۔ السلام علیکم، میں ہوں شفا یوسف زئی۔ اور میں ہوں اویس منگل والا۔ اور آپ تمام مہمانوں کو نیشنل ای کامرس کنونشن اور ای تجارت پورٹل کے افتتاح کی پروقار تقریب میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ ہماری ہر تقریب کا آغاز منگل والا۔ اور آپ تمام مہمانوں کو نیشنل ای کامرس کنونشن اور ای تجارت پورٹل کے افتتاح کی پروقار تقریب میں خوش آمدید کہتے ہیں۔
हमारी हर तकरीब का आगाज वजीर आजम इमरान खान साहब के किसी एक कॉल या उनकी किसी एक खास बात से होता है और आज भी ऐसा ही होगा। तो वैसे वजीर आजम इमरान खान साहब का सबसे मशहूर जुमला कौन सा था? तब्दीली। वजीर आजम साहब ने कहा था कि तब्दीली आ नहीं रही, तब्दीली आ गई है। तो जी हाँ, ये हकीकत है, तब्दीली आ गई है। और हम ये बात किसी सियासी तब्दीली के हवाले से नहीं कर रहे। बिल्कुल नहीं, ये बात हो रही है दुनिया की मुआशी तब्दीली के हवाले से। कारोबार करने के तरीके और उसूल सब तब्दील हो गए हैं, और ये वो तब्दीली है जो कि टेक्नोलॉजी की मदद से आई है। और ये वो तब्दीली है कि चाहे इसकी कोई कितनी ही मुखालफत क्यों ना कर ले, इसे कितना ही नजरअंदाज क्यों ना कर ले, इस तब्दीली को आकर ही रहना था। इसीलिए जो इस तब्दीली के साथ रहेगा वो आगे बढ़ेगा, और जो इस तब्दीली को छोड़ देगा वो पीछे रह जाएगा। क्योंकि दुनिया की कई मईशतें डिजिटाइजेशन की जानिब बढ़ चुकी हैं, ई कॉमर्स का रुझान सारी दुनिया को अपनी लपेट में ले चुका है, और दुनिया के कई ममालिक ने सिर्फ और सिर्फ डिजिटल टेक्नोलॉजी और ई कॉमर्स की बदौलत अपनी मईशतों को जमीन से आसमान की जानिब बुलंद कर लिया है। और पाकिस्तान में भी हमारे टेक्नोलॉजी एक्सपर्ट्स, फ्रीलांसर्स और डिजिटल स्पेस में काम करने वाली तमाम कंपनियां अपनी अपनी सलाहियत के हिसाब से भरपूर काम कर रही हैं। और ये कन्वेंशन मौका है पाकिस्तान और पाकिस्तानियों के लिए कि वो डिजिटल मार्केट्स और ई कॉमर्स की दुनिया में हुकूमत की मदद से मजीद आगे बढ़े। यानी कि ई कॉमर्स ही हमारा हाल है और ई कॉमर्स ही हमारा मुस्तकबिल है, और इस मुस्तकबिल को हमने अपने हाथों में लेना है। अब हम दावत देंगे वजीर आजम के मुआवन खुसूसी बराए ई कॉमर्स जनाब ओन अब्बास बब्बी साहब को कि वो स्टेज पर तशरीफ लाएं और पाकिस्तान का ई कॉमर्स लैंडस्केप के हवाले से अपनी काविशों का जिक्र करें। اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم تھینک یو پرائم منسٹر صاحب پاکستان کی تاریخ کا آج پہلا نیشنل ای کامرس کنونشن جس میں کسی بھی ملک پاکستان کے کسی بھی وزیر اعظم نے پہلی دفعہ شرکت کی اس پہ آنے پہ آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں تھینک یو سو مچ جی آنریبل منسٹرز آنریبل سینیٹرز ایم این ایز ڈگنیٹریز امبیسڈرز یوتھ پی ٹی آئی کے دوستو آل دا فری لانسرز اسٹارٹ اپس السلام علیکم سر آج ای کامرس کنونشن کا جو امپورٹنٹ مقصد ہے اس کو بیان کرنے سے پہلے میں تھوڑا سا ایکسپلین کرنا چاہوں گا تاکہ آپ کو انڈرسٹینڈ کے لوگوں کو بھی سمجھ لگ سکے کہ ای کامرس ہے کیا۔ سر پاکستان میں یا دنیا میں ای کامرس کا کانسیپٹ یہ ہے کہ اشیاء اور خدمات اس کی جو سیل اور پرچیز ہے سر اگر وہ انٹرنیٹ پہ کی جائے تو اس کو ای کامرس کی ٹریڈ کہا جاتا ہے۔ نارملی اس کے تین ماڈلز ہیں بی ٹو بی سر، بزنس ٹو بزنس، بزنس ٹو کنزیومر اور بزنس ٹو بزنس ٹو کنزیومر۔ یہ نارملی تین ماڈلز دنیا میں فالو کی جاتے ہیں سر۔ سر ایک اندازے کے مطابق اس وقت دنیا میں 30 خرب ڈالر کی ای کامرس ٹریڈ پچھلے سال میں ہوئی ہے، جو کہ بی ٹو بی ماڈل کا 25 خرب ڈالر اور بی ٹو سی ماڈل اس میں 5 خرب ڈالر۔ اور سر آپ کو خوشی ہوگی کہ پاکستان نے 2021 میں 4 ارب ڈالر کی جو کامرس کی ٹریڈ ہے وہ پاکستان میں اس وقت ہوئی ہے سر۔ اب سر میں کچھ ایسے انیشیٹوز آپ کو بتانا چاہتا ہوں جو کہ ہماری گورنمنٹ نے لیے، جس کے نتیجے میں آج ہم اس جگہ پہ پہنچے۔ سر الحمدللہ ہماری تحریک انصاف کی گورنمنٹ نے، وہ پہلی گورنمنٹ تھی جس نے 2019 میں، اکتوبر 2019 میں پہلی نیشنل ای کامرس پالیسی کا اجرا کیا، جس کے نتیجے میں ای کامرس کو ایز اے ٹریڈ رجسٹرڈ کیا گیا۔ جیسے سر لیدر کی ٹریڈز ہیں، فرٹیلائزر ہے، باقی انڈسٹریز ہیں، ای کامرس کو اس سے پہلے ایز اے رجسٹرڈ ٹریڈ نہیں دیکھا جا سکتا تھا۔ اب آپ بینکنگ انڈسٹری سے لے کے ایس ای سی پی سے ایف بی آر تک ای کامرس کو ایز اے ٹریڈ دیکھتے ہیں اور سمجھتے ہیں، اور ان کو ایسے رجسٹرڈ کیا جاتا ہے، جس کی واضح نشانی یہ چار فگرز دیکھ لیجئے سر۔ 2018 سے لے کے 2021 تک پہلے سال میں 1094 کے قریب لوگ رجسٹرڈ ہوئے تھے ایز ای کامرس، صرف 2021 میں ان سے فگر انکریز کر کے 3003 لوگ 2021 میں رجسٹرڈ ہوئے، اور جو 18 ارب کی ٹوٹل فگر 2018 میں ٹریڈ ہوئی تھی، آج وہ بڑھتی 2021 میں 60 ارب روپے تک پہنچ چکی ہے سر۔ 2020 تبدیلی کا سال تھا سر،
इससे पहले फ्रीलांसर्स के जितने लोग थे रेमिटेंसेस, उसकी सर $5,000 पे कैपिंग रख दी गई थी, यानी कि आप $5,000 से ज्यादा की पेमेंट पाकिस्तान में पर मंथ ज्यादा नहीं मंगा सकते थे। अल्हम्दुलिल्लाह एंड थैंक्स टू यू सर, आपने, हमारी गवर्नमेंट ने इस लिमिट को $5,000 से बढ़ाकर मंथली $25,000 किया। और सर आप फिगर देखिए कि $214 मिलियन से $396 मिलियन पर आपकी रेमिटेंसेस सिर्फ इस एक फैक्टर की वजह से बढ़ गई। अल्हम्दुलिल्लाह सर, थैंक्स टू द मिनिस्ट्री ऑफ आईटी एंड टेक्नोलॉजी कि उन्होंने 17 लाख लोगों को इस फ्रीलांसर की इस प्रमोशन के बाद उन्होंने ट्रेन किया, और इस वक्त पाकिस्तान में कमोबेश एक अंदाजे के मुताबिक 10 लाख एक्टिव फ्रीलांसर इस वक्त पाकिस्तान में काम कर रहे हैं सर। और ये सर एक ऐसी अचीवमेंट है जिसके बारे में वी शुड ऑल बी वेरी प्राउड ऑफ, इन्वेस्टमेंट अब्रॉड पॉलिसी। सर इससे पहले यह होता था कि पाकिस्तान में आपने कंपनी बनाई और कंपनी को कोई भी दुनिया में नहीं जानता था। हमने इन्वेस्टमेंट अब्रॉड पॉलिसी दी जिसके नतीजे में आप होल्डिंग कंपनी और ऑपरेशन कंपनी दो हिस्सों में डिवाइड कर सकते हैं। सो पाकिस्तान में आपकी ऑपरेशन कंपनी काम कर रही है और सिलिकॉन वैली में आपने होल्डिंग कंपनी बना के जो पाकिस्तानी यूथ ने, स्टार्टअप ने एक आइडिया जनरेट किया, आपने वहां जाके किसी इन्वेस्टर को सेल किया, उसने उस बेस पे कि आपका दफ्तर वहां पे अब होल्डिंग कंपनी बन गया, उसने इन्वेस्टमेंट की। और सर फिगर का अंदाजा लगाइए, 2013 से लेकर 17 के दरमियान जो वेंचर कैपिटल्स में पाकिस्तान में फंडिंग हुई सर, वो $130 मिलियन की थी। इस पॉलिसी आने के बाद 2018 से लेकर 21 के दरमियान हमारी हुकूमत में $433 मिलियन की इन्वेस्टमेंट, और सिर्फ 2021 में $364 मिलियन की इन्वेस्टमेंट इन यंग स्टार्टअप्स के सर पैसों में हिस्से में आई थी। और ये सर 81 के करीब टोटल डील्स हुई है जो 2021 में, और मेजॉरिटी ई कॉमर्स ट्रेड में $202 मिलियन सर, फिनटेक में 95 और ट्रकिंग और लॉजिस्टिक जैसे आपने ट्रक इन को देखा उसमें $17 मिलियन। और ये तीन डील्स टॉप डील्स हैं सर, $85 मिलियन, $30 मिलियन और $17 मिलियन। सो दैट्स अ ह्यूज थिंग जस्ट बिकॉज ऑफ दिस वन पॉलिसी। आई मस्ट मेंशन सर कि जो एक हमारा जो एरोप्लेन था जो टैक्सी कर चुका था वेंचर कैपिटल्स के हवाले से, इस पॉलिसी के बाद उसने अब टेक ऑफ करना शुरू कर दिया। एंड यू सी कि इन द डेज टू कम ये एक इतना जबरदस्त किस्म का रॉकिंग आइडिया की दुनिया देखेगी कि पाकिस्तान के जो स्टार्टअप्स हैं, होम ग्रोन स्टार्टअप, आप इनमें इंशाल्लाह सर एक दिन यूनिकॉर्न्स बनते देखेंगे जैसे अलीबाबा और ईबे बन चुके हैं सर। सर ये 2021 के तीन छोटे से और इनिशिएटिव, हमने एक्सपोर्ट फ्रेमवर्क 2021 में ये भी दिया था। इससे पहले सर क्या होता था कि अगर आपने एक फुटबॉल, एक चप्पल, एक चुनरी, एक चादर अगर करानी है तो आपको कस्टम एजेंट के पास जाना पड़ता था, आपको वीबा की रजिस्ट्रेशन की जरूरत पड़ती थी, आपको एफडीआर में रजिस्ट्रेशन के लिए जाना पड़ता था। हमने $5,000 तक की मालियत का एक ई पैकेट के लिए आप उस पर सहूलत खत्म कर दी कि आपके पास एक चीज है जो आपने एक्सपोर्ट करनी है जिसकी मालियत $5,000 है, आप सिंपल लॉजिस्टिक कंपनी के पास जाएं, पाकिस्तान पोस्ट के पास जाएं, फेडेक्स के पास जाएं, डीएचएल के पास, आप डिक्लेयर करें, बुक करें, कोई आपसे नहीं पूछेगा, वो चीज आपकी डेस्टिनेशन पे जाएगी और आपके पास $5,000 तक की मालियत के पैसे आपके पास आ जाएंगे सर। इट इज गोइंग टू बी अग्रीड क्योंकि सर दुनिया ने या चाइना ने खास तौर पे इस ई पैकेट की बेस के ऊपर अपना जर्नी स्टार्ट किया था जो आज किधर पहुंच गया। 2021 में सर एक काम बहुत बड़ा इंटरेस्टिंग हुआ, B2B2C का जो नेटवर्क था जिसके नतीजे में पाकिस्तान में ऑल्दो वेरी लेट सर हम 177 नंबर के ऊपर Amazon की सेलिंग लिस्ट में आ गए, लेकिन इन्हें 8 से 9 महीनों में कम से कम $300 मिलियन हम पाकिस्तानी वो लोग जो Amazon पे रजिस्टर्ड हुए उनके थ्रू सिर्फ इस एक पॉलिसी की वजह से कर चुके हैं। इस वक्त सर ये तीन चीजें मिनिस्ट्री ऑफ ई कॉमर्स कर रही है अपने कोलैबोरेट। नंबर वन इज रास डिजिटल पेमेंट नेटवर्क, थैंक्स टू शौकत तरीन साहब, स्टेट बैंक ने डिजिटल पेमेंट्स के लिए, लोकल पेमेंट्स के लिए रास का नेटवर्क इस वक्त क्रिएट कर दिया है जिसमें मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स और फाइनेंस मिनिस्ट्री इकट्ठे काम कर रहे हैं। दूसरा है सर हमारी मिनिस्ट्री ऑफ आईटी, आपने सर आज से दो हफ्ते पहले साइबर सिक्योरिटी पॉलिसी और क्लाउड पॉलिसी दोनों का आपने अप्रूव कर दिया, कैबिनेट अप्रूव कर दिया जो कि मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स और मिनिस्ट्री ऑफ आईटी ने इकट्ठे किया था। और तीसरा प्रोजेक्ट हम कर रहे हैं पाकिस्तान पोस्ट के साथ कि जो इस वक्त ईएमएस प्लस का जो मेथड है, यानी कि दुनिया के 50 ममालिक में आप 72 घंटे में पाकिस्तान पोस्ट के थ्रू जो सामान भेज सकते हैं, मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स और पाकिस्तान पोस्ट मिलकर एक ऐसा मैकेनिज्म लेके आएंगे जिसके नतीजे में तेज तर तफसीलात वहां जा सके और उसकी पेमेंट भी आ सके। सर एक चीज जिसका इनिशिएटिव जो हमारी गवर्नमेंट ने लिया और शायद दुनिया नहीं जानती, इट इज वेरी इंपॉर्टेंट सर, सिर्फ 2021 की सर फिगर्स आपको बता दूं, इस 2021 में मिनिस्ट्री ऑफ आईटी, यूएसएफ और मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स ने इकट्ठे मिलकर सर एक इफेक्ट लिया और उसमें देखे सर इस साल में 12,619 मवाजात में
3G और 4G का नेटवर्क। सर दुनिया में कभी भी ई कॉमर्स की ट्रेड उस वक्त तक परवाह नहीं चल सकती जब तक फास्ट इंटरनेट ना दें। अल्हम्दुलिल्लाह 21 में सर 12,619 मवाजात को हमने 3G और 4G का नेटवर्क प्रोवाइड किया। हमने 1,250 किलोमीटर मोटरवेज और हाईवेज के ऊपर 3G और 4G का नेटवर्क दिया और 10,500 किलोमीटर की फाइबर ऑप्टिक बिछाई, जिसके नतीजे में तेज तरीन इंटरनेट मुयसर आया। आप दुनिया के किसी मौके पर चले, पाकिस्तान के किसी शहर में चले जाएं, किसी मोटरवे पर चले जाएं, आपको 3G और 4G का नेटवर्क मिलेगा। सर गेस कीजिए कि 3 साल के अंदर 7,63,00,000 से इंटरनेट यूजर बढ़कर इस वक्त 11 करोड़ यूजर पाकिस्तान में इस वक्त इंटरनेट का यूजर आ चुका है सिर्फ इस एक इनिशिएटिव की वजह से। सर ये कुछ इंडिकेटर्स हैं जो शो कर रहे हैं कि हम किधर पहुंच चुके हैं। पाकिस्तान सर इस वक्त दुनिया की चौथी बड़ी मार्केट, फोर्थ लार्जेस्ट ग्रोथ फैक्टर बन चुका है। 47% का ग्रोथ हमने फ्रीलांसिंग में किया है। नंबर वन के ऊपर यूएसए, यूके और ब्राजील के बाद पाकिस्तान चौथी बड़ी मार्केट है जिसमें सबसे ज्यादा फ्रीलांसर्स ग्रो कर रहे हैं। और ये सर इसलिए इंपॉर्टेंट है कि हमारी खवातीन जो चादर चार दीवारी में रहती हैं उनके लिए और कोई रोजगार नहीं है। नॉर्मल एक जो कॉन्सेप्ट है सर कि 3% खवातीन इस वक्त नॉर्मल कॉमर्स के अंदर काम करती है। ई कॉमर्स के अंदर सर 36% खवातीन या तो वो ओन करती हैं उस कारोबार को या मैनेज करती हैं, और 30% खवातीन ऐसी हैं जो उन ई कॉमर्स की ट्रेड में लेबर एज एन एम्प्लॉय काम कर रही हैं। तो ये एक बहुत बड़ा फैक्टर है हमारी खवातीन के लिए कि जो घर में बैठी हैं वो रोजगार हासिल कर सकती हैं। सर हमने एक वर्ल्ड बैंक के साथ एक पूरा प्रोजेक्ट किया था जिसके नतीजे में ये फिगर्स आ चुकी हैं और यही हमारा टारगेट है इंशाल्लाह सर 2022 में जो हमने टोटल 4 अरब डॉलर की ट्रेड अब 2021 में की है 22 में जाके अचीव करेंगे 7.6 अरब डॉलर। और 2025 में हमारा टारगेट, सिर्फ डोमेस्टिक ट्रेड की सर बात कर रहा हूँ, 2025 में हमारा टारगेट है 9.1 अरब डॉलर पे। इंशाल्लाह हम अपने डोमेस्टिक ट्रेड को सस्ते लेके जाएंगे। आईटी के एक्सपोर्ट सर इस साल 2 अरब डॉलर और इंशाल्लाह अगला उनकी रिसर्च के मुताबिक अगर इसी तरह ग्रोथ करते हैं तो इंशाल्लाह 3.5 अरब डॉलर पे पहुंच जाएगी। एंड यू विल बी अमेज्ड टू नो सर इस साल पाकिस्तानियों ने 4,70,00,000 पाकिस्तानियों ने ऑनलाइन परचेजिंग और शॉपिंग की है इन ट्रेड प्लेसेस के ऊपर। दैट शोज के कितना ह्यूज पोटेंशियल इस वक्त पाकिस्तान में है। एंड दीज आर द सर 4 इनिशिएटिव जो हमने अपने लिए सेट किए हैं सर। नंबर वन आपका प्राइम मिनिस्टर इनिशिएटिव ऑन एजुकेशन ऑन ई कॉमर्स है। कॉन्सेप्ट ये है कि सर इस वक्त प्राइवेट लोग भी तालीम दे रहे हैं, बाकी इंस्टीट्यूट भी हैं, लेकिन वो बैच सिस्टम होता है। सो एक बैच जनवरी में स्टार्ट हुआ वो खत्म जाके होगा मार्च में, जून में स्टार्ट हुआ वो खत्म होगा दिसंबर में। हमने इसमें यूडेमी कॉन्सेप्ट लेके आए। यूडेमी कॉन्सेप्ट ये है कि ऑन डिमांड सर आज कोई बच्चा फैसला कर ले कि मैंने फ्रीलांसिंग की तालीम हासिल करनी है, इस इनिशिएटिव के तहत हम अपना LMS पोर्टल लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम क्रिएट करेंगे जिसमें बच्चा आज डिसाइड करता है मैंने फ्रीलांसिंग सीखनी है, वो इस पोर्टल पे जाएगा, कोर्स सीखेगा और एक हफ्ते बाद ही विल बी अप एंड रनिंग फॉर द थिंग। दूसरा कॉन्सेप्ट सर जून 2022 में मेड इन पाकिस्तान। सर ये कोई कॉन्सेप्ट नहीं है कि आप चाइना से या किसी मुल्क से अपनी चीज इंपोर्ट करें और यहां से उठा के उसको अमेरिका या बर्तानिया भेज दें। हमें मेड इन पाकिस्तान को एक कॉन्सेप्ट को करना है जो कि लोकलाइज होगा। आज जिस ई तिजारत का पोर्टल आप इफ्तिताह करेंगे सर उसका लोकलाइज कॉन्सेप्ट यह है कि मेरा बलोचिस्तान, मेरा सिंध, मेरा पंजाब, मेरा खैबर पख्तूनख्वा, मेरा गिलगित और मेरा आजाद कश्मीर। हम लोकलाइज पोर्टल्स देंगे और उन पोर्टल्स की खासियत यह है कि वहां पे 10 से 15 कमोडिटीज को डिफाइन करेंगे। मिसाल के तौर पे भागलपुर की चुनरी, चुनरी कैसे बनती है, चुनरी बिकेगी कैसे, चुनरी किन मार्केट्स में डिफाइन होगी, उन 10 ट्रेड्स को हम डिफाइन करके इस पोर्टल पे लगा देंगे और कोशिश करेंगे कि उस लोकलाइज सिस्टम में सिर्फ मेड इन पाकिस्तान प्रोडक्ट हमारे इस वर्चुअल इस शॉप के थ्रू वो सेल होना शुरू हो जाए सर। एंड तीसरा सर अगर आपने इंजीनियरिंग की है, आपने डॉक्टरी की है तो जब तक PMC पाकिस्तान मेडिकल बोर्ड या नेशनल इंजीनियरिंग काउंसिल आपको क्रेडिट न करे आप इंजीनियर या डॉक्टर नहीं बन सकते। इसी तरीके से जो बच्चे या जो इंस्टीट्यूट ये तालीम इंपार्ट करेंगे टू ऑल दोज पीपल आउट देयर फॉर द ई कॉमर्स उसके लिए नेशनल ई कॉमर्स काउंसिल जो है उसको एक्रेडिटेशन का हम मैंडेट देंगे विद द अप्रूवल ऑफ द कैबिनेट। जिसने इस पे तालीम हासिल करनी ही नीड टू हैव दैट एक्रेडिटेशन डिग्री ताकि उसके सर्टिफिकेट्स की वैलिडिटी दुनिया में किसी जगह भी एक्सेप्ट की जा सके। एंड लास्ट बट नॉट द लीस्ट सर ई शिपमेंट का पोर्टल, जैसे कि मैंने कहा कि छोटा पोर्टल फुटबॉल से लेके होजरी प्रोडक्ट्स तक आपने छोटा पैकेट भेजना है, इट शुड नॉट बी अ बर्डन फॉर यू और आप उसको पाकिस्तान से भेज सकते हैं। उसके लिए सितंबर 2022 का अपना टारगेट एंड दिस इज दैट ये हमारे सर मेन टारगेट्स हैं 9 अरब डॉलर बाय 2023। हम टोटल एक्सपोर्ट पाकिस्तान में बढ़ाएंगे, हम 50,000 SMEs को
इस चीज के ऊपर उनको वो स्किल इम्पार्ट करेंगे कि वो बजाय ब्रिक एंड मॉर्टर ट्रेड के ऊपर अपनी दुकान से हटके डिजिटल शॉप्स बनाएं और दुनिया में जहां एक छोटी शॉप है वहां पे एक बड़ा नेटवर्क उनके पास मिल जाएगा और कम से कम 10 लाख लोगों को सर फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस देंगे, फ्रीलांसर्स बनाएंगे, ताकि सर आई कैन बेट ऑन इट पाकिस्तान में सर इस वक्त 11 करोड़ ऐसे बच्चे हैं जो 35 साल से नीचे हैं। अगर हमने उनको ये फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस स्किल दे दिया, आई कैन टेल यू सर कि दुनिया में अगर हमें लोन उतारने का सबसे बड़ा जरिया ये यूथ, ये फ्रीलांसर और ये स्टार्टअप बन सकते हैं और वो दिन दूर नहीं है जिस दिन इंशाल्लाह ये हमें एशियन टाइगर भी बनाएंगे और इकोनॉमिक पावर भी बढ़ाएंगे। अब मैं थोड़ा सा सर अगर आपको सर ये आज वो हमारा ई कॉमर्स ई तिजारत पोर्टल है जिसका आप इफ्तिताह सर ये आज वो हमारा ई कॉमर्स ई तिजारत पोर्टल है जिसका आप इफ्तिताह करेंगे। सर इशू ये है कि सर इस वक्त कम से कम 9 के करीब ऐसे डिपार्टमेंट्स हैं जो ई तिजारत से या ई कॉमर्स से रिलेट करते हैं, एसबीआर, एससीसीपी, स्टेट बैंक, कंपटीशन कमीशन ऑफ पाकिस्तान और लातादाद इदारे। सो हर जो शख्स जिसको ई कॉमर्स की ट्रेड करनी है उसको इन डिपार्टमेंट्स के पास अलग अलग जाना पड़ता है। हमने सर एक ऐसा पोर्टल बनाया जो कि पूरा नॉलेज हब होगा कि जिस किस्म की आपको इन्फॉर्मेशन ई कॉमर्स से रिलेट है यू विल हैव इट ऑन दिस वेब पोर्टल। यानी कि अगर आपको ये पता करना है कि इस वक्त पाकिस्तान में कितने बैंक्स हैं जो डिजिटल बैंकिंग या ब्रांचलेस बैंकिंग दे रहे हैं, आप इस हब पे आएंगे। फ्रीलांसर्स के हवाले से, स्टार्टअप्स के हवाले से कौन से कोर्सेज, कौन सा इंस्टीट्यूट करा ला है वो आपको इन्फॉर्मेशन देगा। लॉजिस्टिक्स में कौन सी कंपनियां पाकिस्तान में काम कर रही है और उनके रेट्स क्या है वो आपको बताएंगे। आपने जो कमोडिटी दुनिया में भेजनी है हार्मोनाइज सिस्टम कोड के हवाले से उस पर कितना टैक्स है वो आपको बताएगा। मार्केट एक्सेस, दुनिया में कौन सी ऑनलाइन प्लेसेस अवेलेबल है जहां आप ये सेल परचेज कर सकते हैं वो आपको इन्फॉर्मेशन देगा। सो एक ऐसा इन्फॉर्मेशन का वेब पोर्टल जो कल को बैठ के आज इन्फॉर्मेशन है, कल को एक्शन बनेगा कि कल सर आपने एक बैंक अकाउंट खोलना है, आप ई तिजारत पोर्टल पे आएंगे, अपना डिजिटल बैंक अकाउंट खोलेंगे। आपने एफबीआर में टैक्स असेसमेंट करनी है और आपने रिटर्न्स फ्लो करने हैं, आप ई तिजारत पोर्टल पे आएंगे। आपने लॉजिस्टिक्स पे बुकिंग करानी है, आप इस तिजारत पोर्टल पे आएंगे। हर वो इन्फॉर्मेशन जो आपको चाहिए दिस पोर्टल गिव, जिसको आप आज इनॉग्रेट करेंगे। और इसकी सबसे इंपॉर्टेंट सर ये नीचे डैश नंबर्स डैशबोर्ड है, लाइव नंबर्स सर, नॉट फॉर द पाकिस्तानी कम्युनिटी और यूथ के लिए बल्कि दुनिया के लिए कि वो इन फिगर्स को देखे। दे शुड बी नोइंग इट कि पाकिस्तान इस वक्त अपना सफर किधर को करता जा रहा है, हमारी डोमेस्टिक ट्रेड कितनी है, हमारा वॉल्यूम कितना है, हमारे स्टार्टअप्स कितने हैं, हमारे फ्रीलांसर्स कितना कमा रहे हैं, ताकि दुनिया को ये पता चल सके कि पाकिस्तान की यूथ में कितना पोटेंशियल है और हम क्या कुछ करके जा सकते हैं। एंड नॉट लास्ट बट नॉट द लीस्ट सर, डिजिटल लाइब्रेरी, अमेजॉन के ऊपर दुकान कैसे बनानी है, दराज के ऊपर जाके सेल कैसे करनी है, आपने आईपीओ के साथ ट्रेडमार्क रजिस्ट्रेशन कैसे करवानी है, तमाम वो वीडियोस इस पेज के ऊपर मौजूद होंगी। आप जाएं, उर्दू में ही वीडियोस होंगी ट्रांसलेटेड सब टाइटल्स के साथ। हम यहां पे इस वक्त तकरीबन 300 के करीब वीडियोस पोस्ट आज कर रहे हैं रात को जब आप इनॉग्रेट करेंगे सर, ताकि दुनिया जो इसको दे सके, इसके ऊपर कोई चार्जेस किसी भी किस्म के नहीं होंगे। एंड लास्ट वन इज द सक्सेस स्टोरीज सर, हमारे पाकिस्तान की जो सक्सेस स्टोरीज हैं वीकली बेसिस पे सक्सेस स्टोरीज आएंगी। और एंड के ऊपर सर जिससे हमारा पीएम पोर्टल इस पर काम कर रहा है उसी तरीके से डिजिटल स्पेस इसके ऊपर दी जाएगी। आपका इस वक्त टैक्सेशन से कोई इशू है आप हमसे लाइव चैट करेंगे, हमारा हेल्प सेंटर आपको हेल्प करेगा आपकी टैक्सेशन के सिलसिले में। और इंशाल्लाह सर ये ई तिजारत का पोर्टल आज तो बहुत मिनिमम वैल्यू पर डिटरमिन हुआ, एक वक्त आएगा ये पाकिस्तान में सबसे व्यू किया जाने वाला पोर्टल बन जाएगा। इस उम्मीद के साथ, इस ख्वाहिश के साथ और इस दुआ के साथ कि इंशाल्लाह अल्लाह पाकिस्तान को वो इकोनॉमिक पावर बनाए जिसका ख्वाब इलाम इकबाल और कायद अजम देखा था, जिसकी तकबील इंशाल्लाह आप करेंगे। पाकिस्तान जिंदाबाद, इमरान खान जिंदाबाद। बहुत शुक्रिया अदा करेंगे वन अब्बास बप्पी साहब का। और यही वो टारगेट्स होते हैं, यही वो इनिशिएटिव्स होते हैं कि जिनकी मदद से बहुत सारे लोगों को फैसिलिटेशन मिलती है और वो अपने मकासद में कामयाब होते हैं। पाकिस्तान में क्या कुछ हो रहा है और क्या कुछ होने जा रहा है उस हवाले से तो आपने बात की, लेकिन हम चंद लम्हात लेंगे आपके। दुनिया में कौन कौन से ममालिक, वो टॉप 5 कंट्रीज कौन सी हैं कि जिन्होंने इस वक्त ई कॉमर्स की दुनिया में तहलका मचाया हुआ है, वो टॉप 5 ममालिक कौन से हैं और उनके वॉल्यूम्स क्या हैं, ये अगर हम आपकी खिदमत में पेश करें तो सबसे ऊपर टॉप पर वो है चाइना। दुनिया की सबसे बड़ी ई कॉमर्स मार्केट है और दुनिया की सबसे ज्यादा तेजी से बढ़ती हुई ई कॉमर्स मार्केट है चाइना, जिसका जो एनुअल ऑनलाइन सेल्स हैं वो है तकरीबन
$16 trillion और उसका जो ई कॉमर्स की मार्केट में शेयर है वो है 52%। यूनाइटेड स्टेट्स, अमेरिका की ई कॉमर्स मार्केट के जायंट्स हम सब वाकिफ हैं, अमेजॉन, ईबे, और इनकी जो एनुअल ऑनलाइन सेल्स हैं वो है $843 बिलियन, यानी कि $843 बिलियन, और 19% टोटल दुनिया की सेल्स का इनके पास जाता है ई कॉमर्स का। उसके बाद आता है यूके, छोटा सा मुल्क लेकिन $169 बिलियन की एनुअल ऑनलाइन सेल्स इस मुल्क में होती हैं, और ई कॉमर्स शेयर जो है वो है तकरीबन 4.8%। दुनिया में तीसरे नंबर पर ई कॉमर्स के हवाले से ये मुल्क खड़ा हुआ है। चौथे नंबर पर जापान है, $144 बिलियन कमाता है अपने एनुअल ऑनलाइन सेल से, और ई कॉमर्स का शेयर जो है वो 3% है दुनिया का इनके पास। और पांचवें नंबर पर जो मुल्क है वो है साउथ कोरिया, जहां पर दुनिया का सबसे तेज तरीन वायरलेस इंटरनेट का निजाम मौजूद है, और ये मुल्क पांचवें नंबर पर आता है $120 बिलियन की एनुअल ऑनलाइन सेल्स के साथ, 2.5% शेयर है इसका टोटल ग्लोबल ई कॉमर्स मार्केट में। अब हम दावत देना चाहेंगे पाकिस्तान के वजीर खजाना जनाब शौकत तरीन साहब को कि वो तशरीफ लाएं और अपने ख्याल से आगाह करें। بسم اللہ الرحمن الرحیم، جناب پرائم منسٹر صاحب، خواتین و حضرات، السلام علیکم۔ مجھے یاد ہے کہ جب میں نے بینک 1975 میں جوائن کیا تھا تو اگر کوئی مجھے چیک دیتا جو دوسرے شہر میں سے اس پیسے آنے ہوتے تھے تو 2 ہفتے لگتے ہیں۔ اب دنیا دیکھیں کہاں پہنچ گئی، دنیا جو ہے ڈیجیٹل اکانومی بننے جا رہی ہے، اور ہمیں بھی چاہیے کہ ہم دنیا سے پیچھے نہیں رہیں۔ لیکن پرائم منسٹر عمران خان جیسے آئے تو انہوں نے ڈیجیٹل اکانومی پر زور دیا، اور ہمارے جو ہیں ہم لوگوں نے راسٹ جو ہے وہ ابھی چند دن پہلے لانچ کیا، جس میں وہی چیز جو 2 ہفتے لگتے تھے اب ہم ایک جو بٹن پریس کرتے ہیں اپنے ٹیلی فون پہ تو وہ پرسن ٹو پرسن جو ہے ٹرانزیکشن ہو جاتی ہے۔ روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ ہم لوگوں نے جاری کیے، جو اوورسیز پاکستانیز بیٹھے ہوئے ہیں وہ جہاں بیٹھے ہوئے ہیں وہیں سے بیٹھ کے وہ اپنے اکاؤنٹ کھولتے ہیں، ٹرانزیکشنز کرتے ہیں، اس کے بیچ میں انویسٹمنٹس کرتے ہیں، گھر خریدتے ہیں، گاڑیاں خریدتے ہیں۔ تو ہم یہ جو کر رہے ہیں وہ اس لیے کر رہے ہیں کہ ہم بھی دنیا کے ساتھ ساتھ چلنا چاہتے ہیں۔ اب جو انٹرنیٹ فیسلٹی ہے یہ اویلیبل ہے، اور ابھی تک ہم 4G پہ تو جا چکے ہیں، لیکن ہماری جو انٹرنیٹ فیسلٹیز ہیں اور یہ، اس میں ذرا تھوڑی سی سروس جو ہے بہتر ہونے کی ضرورت ہے۔ تو ہم جب 5G کریں گے، وہ اسپیکٹرم بیچیں گے، تو ہم پیسوں پہ زور نہیں دیں گے کہ ہمیں کتنے پیسے چاہیے، ہم زور دیں گے کہ اس کی سروس کیسے امپروو ہو سکتی ہے، تاکہ جب تک سروس نہیں امپروو ہوگی، آپ کی انٹرنیٹ سروس امپروو نہیں ہوگی، موبائل ٹیلی فون کی سروس امپروو نہیں ہوگی، تو IT جو ہے وہ آگے نہیں بڑھ سکتی۔ تو اسی لیے ہم نے یہ طے کیا ہے کہ اس کے بیچ میں ہم جو ہے وہ سروس پہ، اور ان کو کہیں گے کہ آپ یہ ایسے ایسی چیزیں دیں IT پروفیشنلز کو کہ وہ آگے بزنس آگے کر سکیں۔ اب جو ای کامرس ہے، آن بپی صاحب کو میں بہت خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ بڑی تھوڑی عرصے میں انہوں نے یہ بہت کام کیا، اور یہ اپنے کام میں پیشنیٹ ہیں۔ ہمارا پرائم منسٹر کہتا ہے کہ انٹیلیجنٹ ہو، آنےسٹ ہو، لیکن اگر پیشن نہیں ہے تو پھر جو ہے وہ بات نہیں بنتی۔ تو میرے خیال میں، میں تو ان کے بارے میں کہہ سکتا ہوں ہی از ویری پیشنیٹ، اور جو کرتے ہیں نظر بھی آیا، تقریر میں بھی بہت پیشن تھا۔
लेकिन ये है कि ये एक बहुत बड़ा एरिया है जिन्होंने संभाला है। हमारा एक इशू है पाकिस्तान में, लोग कहते हैं सस्टेनेबल ग्रोथ क्यों नहीं होती पाकिस्तान में। तीन वजह हैं। एक वजह है कि आपका सेविंग रेट बड़ा थोड़ा और 15% पे है, 14% पे है, वो ज्यादा 4-5% से ज्यादा ग्रोथ को सस्टेन ही नहीं कर सकता। दूसरा बहुत बड़ा प्रॉब्लम यह है कि आपकी एक्सपोर्ट्स और इंपोर्ट्स में बहुत फर्क है। आपकी एक्सपोर्ट्स जो है वो 8.5% है इकॉनमी का, और आपकी इंपोर्ट जो है वो 18.5% है। 10% जो है आपकी जो इकॉनमी है उसका जो है वो एक गैप है जो तकरीबन $40 बिलियन है। जो आईटी है ये एक ऐसी एक वो हमारा एरिया है जो कि पिछले साल 47% जिसने एक किस्म से ग्रो किया, इस साल हम एक्सपेक्ट करें ये 75% करेगा। और उसके बाद हमने ये कहा है कि आप आईटी के जो प्रोफेशनल्स हैं और मिनिस्टर ऑफ आईटी वगैरह को भी मैंने कहा कि आप मुझे बताएंगे आपको क्या चाहिए, बिकॉज आई वॉन्ट आईटी टू ग्रो बाय 100% अ ईयर, और ये आईटी जो है अगले 5 साल में हमें $50 बिलियन की एक्सपोर्ट होनी चाहिए। अगर अगले 5 साल में $50 बिलियन, और ये कोई मुश्किल काम नहीं, तो उससे ये होगा कि हमारा जो गैप है 40 बिलियन का वो काफी हद तक वो उसको कवर करेंगे, क्योंकि इंपोर्ट भी बढ़ेंगी तो ये जरूरी नहीं है कि ये पूरा कवर हो जाएगा, लेकिन काफी हद तक कवर हो जाएगा। और हमारी रेमिटेंसेज अगर आप मिला लेंगे तो हमारा करंट अकाउंट सरप्लस होना शुरू हो जाएगा। तो ई तिजारत पोर्टल जो है, आई थिंक मैं उसमें मुबारक देता हूं आपको, ये आपने बड़ा अच्छा इनिशिएटिव किया है, और मैं ये आपको भी, आप प्राइम मिनिस्टर को पहले तो मुबारकबाद देता हूं और आपको भी कि उन्होंने एक एक अच्छा आदमी इधर लगाया है, और इंशाल्लाह ये जिस पैशन से कर रहे हैं मुझे यकीन है कि ये अपने टारगेट्स पूरा करेंगे। थैंक यू वेरी मच। बहुत शुक्रिया शौकत परीन साहब, आपने वक्त निकाला। अब प्रोग्राम के अगले हिस्से की तरफ बढ़ते हैं और अवार्ड डिस्ट्रीब्यूशन की तरफ चलते हैं, और अवार्ड डिस्ट्रीब्यूशन के लिए हम दावत देंगे पाकिस्तान के वजीर आजम जनाब इमरान खान साहब को कि वो स्टेज पर तशरीफ लाएं और टॉप इन्वेस्टमेंट स्टार्टअप को अवार्ड से नवाजें। सबसे पहले जो अवार्ड की कैटेगरी है वो है टॉप इन्वेस्टमेंट्स, वो स्टार्टअप्स जिन्होंने टॉप इन्वेस्टमेंट्स हासिल की, और इसमें सबसे पहला नाम है एयरलिफ्ट का। एयरलिफ्ट वो कंपनी है कि जिसको ये अवार्ड दिया जाएगा। ऑनलाइन राशन खरीदने और घर तक पहुंचाने की ये कंपनी सर्विसेज मुहैया करती है, और आधे घंटे में वो राशन वो सारी चीजें आपके घर तक पहुंच जाती हैं। और अहम बात यह है कि राशन एयरलिफ्ट के अपने ही गोदाम से पहुंचता है। $85 मिलियन की फंडिंग इन्होंने 2021 में रेज की। इस कंपनी के फाउंडर्स मोहम्मद शहरियार, मेहर हैदर और अहमद अयूब। बाजार का मिशन है कि एक ऐसा ऑपरेटिंग सिस्टम डेवलप करें जो ट्रेडिशनल रिटेल को पाकिस्तान में मजीद बूस्ट दे, होलसेलर्स और मैन्युफैक्चरर्स को एक दूसरे से जोड़े, और 2021 में इन्होंने $30 मिलियन जो है वो इकट्ठे किए हैं। साथ जांगडा इसके फाउंडर हैं। साथ बहुत मुबारक हो आपको। ये थे वो स्टार्टअप जिन्हें अवार्ड से नवाजा गया। अब हम बात करते हैं फ्रीलांसर्स की। जिन फ्रीलांसर्स को हमने यहाँ अवार्ड देना है, ये वो फ्रीलांसर्स हैं जो कि मुल्क के दूर दराज इलाकों में, ऐसे इलाकों में जहाँ पर इंटरनेट का भी मसला होता है, ऐसे इलाकों में जहाँ पर टेक्नोलॉजी अभी सही तरीके से नहीं पहुंची है, उनको अवार्ड दिया जाएगा। एक अवार्ड उनके लिए है, एक अवार्ड हमारी माइनॉरिटी कम्युनिटीज को अपलिफ्ट करने के लिए है। सबसे पहले नादिया इकबाल, गिलगित बल्तिस्तान से इनका ताल्लुक है, स्पेशलाइज्ड एरिया है इनका, फ्रंट एंड रिएक्ट डेवलपर, और 3.5 साल से काम कर रही हैं अपवर्क के साथ। इनके हस्बैंड का इनकी सक्सेस में कलीदी किरदार है। 4 लोगों को इन्होंने मुलाजमत दी है और एक होम ऑफिस से आगाज किया था, आज एक कारोबार चलाती हैं। और चैलेंजेस इनको भी बड़े दरपेश थे, पावर शॉर्टेज, पूर इंटरनेट, लेकिन उसके बावजूद शी मेड इट। अगला नाम है प्रदीप मेघवार साहब का। प्रदीप साहब का ताल्लुक है मिट्टी थरपारकर, वहां की एक मिडिल क्लास फैमिली से ताल्लुक रखते हैं। मेहरान यूनिवर्सिटी से उन्होंने सिविल इंजीनियरिंग की डिग्री ली, और नवी जमात में उनके वालिद ने
उधार पैसे लेकर उन्हें कंप्यूटर खरीद कर दिया था और ऑनलाइन वेब डिजाइनिंग उन्होंने सीखना शुरू की थी और अब वो डोमेन आफ्टर मार्केट के सबसे बड़े रीसेलर हैं। 12 साल का एक्सपीरियंस है इनका। प्रदीप मेघवार साहब, बहुत मुबारक हो आपको। कॉन्ट्रीब्यूशन टू नेशनल ई कॉमर्स काउंसिल, अगला अवार्ड जिसके लिए हम दावत देंगे पाशा को, पाशा एंड चेन स्टोर एसोसिएशन ऑफ पाकिस्तान, इनको हम रिकग्नाइज करेंगे इनकी कॉन्ट्रीब्यूशन। बदर खुशनूद साहिबा जो कि चेयरमैन है पाकिस्तान सॉफ्टवेयर हाउसेज एसोसिएशन की, और अस्पंदियार फर्रुख जो कि सीनियर वाइस चेयरपर्सन है चेन स्टोर एसोसिएशन ऑफ पाकिस्तान की। और इनके बाद आखिरी नाम हिशाम सरवर साहब को हम दावत देंगे स्टेज पर। फेसबुक और यूट्यूब के लाइव सेशंस करके फ्रीलांसिंग सिखाकर डिजिटल मार्केट प्लेस में सोशल मीडिया पर लोगों को ये थे वो अवार्ड जो कि प्राइम मिनिस्टर साहब के हाथों से दिए।